नींद हमारे लिए कितनी ज़्यादा ज़रूरी होती है और नींद जितनी गहरी होती है उतना ही हमारी बॉडी अपने आप को हील करती है, अपनी बीमारियों को अपने आप ही ठीक कर लेती है। लेकिन आजकल आपने देखा है कि इंसान अच्छे से कहाँ सो पाता है। काम की टेंशन, हज़ारों टेंशन दिमाग में लेकर रात को सोता है और उस वजह से उसे सही तरीके से नींद नहीं आ पाती और इसी वजह से आजकल का जो इंसान है वो इतनी बीमारियों से जूझ रहा है और साथ ही मोटापे से ग्रसित है। जी हाँ, मोटापे का एक कारण ये भी है कि कोई भी इंसान अच्छे तरीके से या गहरी नींद लेके नहीं सोता है। जो इंसान नींद प्रॉपर लेता है उसको कभी मोटापा आ ही नहीं सकता है। लेकिन आपने सोचा है कि चलो टेंशन को तो फिर भी हम 1-2 दिन के लिए रिलीज कर सकते हैं या कभी कभार खत्म हो जाती है और हम अच्छे से सो पाते हैं। लेकिन उन लोगों का क्या जिनको रात में खर्राटे आते हैं और खर्राटे की वजह से वो रात में सो नहीं पाते हैं, तो उनका ये रोज का रूटीन बन जाता है और दिन में भी वो काम सही से नहीं कर पाते। नींद उनकी गहरी ना होने की वजह से, बीच बीच में टूटने की वजह से उनकी बॉडी में बीमारियां होने लगती हैं, जैसे डायबिटीज है, ब्लड प्रेशर है, मोटापा है। इस तरह की बीमारियां उनको घेरने लगती है, बॉडी कमजोर होने लगती है। तो खर्राटे क्यों आते हैं और कैसे आप इनसे छुटकारा पा सकते हैं, जानेंगे इस वीडियो में। चलिए शुरू कर। रात को सोते हैं तो जहां से ऑक्सीजन हमारे अंदर जा रही होती है, अगर वो रास्ता किसी भी कारण की वजह से उसमें रुकावट पैदा हो जाती है तो उस वजह से खर्राटे आने लगते हैं। यानी जो ऑक्सीजन हम अंदर ले रहे हैं तो वो उस चीज से टकराने लगती है जो भी उसके मार्ग में आ जाती है। जैसे कि कई कारण ये होते हैं कि आपकी चेस्ट के ऊपर ज्यादा फैट इकट्ठा होना, तो जितना फैट बाहर की ओर दिखता है उतना ही अंदर की ओर होता है और आपकी वेन्स के ऊपर प्रेशर डालता है। तो वेन्स के ऊपर प्रेशर डालेगा तो इसलिए आपका जो हवा जाने का रास्ता होता है, हवा जाने की जो नलिकाएं होती है वो छोटी पड़ जाती है और जब हवा आपके अंदर जाती है तो वो दीवारों से टच करती है और आपको आवाज आने लगती है। दूसरा कारण है कफ। जिन लोगों को कफ ज्यादा बनता है और आपकी जो सांस की नलिकाएं होती है उनकी दीवारों पे जम जाता है, उस वजह से खर्राटे आते हैं। और तीसरा कारण है कुछ लोग जब सीधा सोते हैं तो उनकी जीभ जो है वो पीछे चली जाती है, यानी जो हवा जाने का रास्ता होता है उसको ब्लॉक कर देती है और उस वजह से उनको खर्राटे आने लगते हैं। तो कारण कुछ भी हो, समाधान एक ही है। आज आपको कुछ योगा स्टेप बताने वाली हूँ जिनको अगर आप दिन में 2 बार करते हैं, डेली करते हैं, तो आप अपने खर्राटे की समस्या से छुटकारा पा सकते हैं और अपनी नींद को एकदम गहरी लेके आप सो सकते हैं, अपनी बीमारियों को खत्म कर सकते हैं। तो ये योगा स्टेप फॉलो करने के लिए आपको एक मैट डालना है, उसके ऊपर आराम से बैठ जाना है। अब दिमाग को बिल्कुल शांत करना है, आंखें बंद करनी है और इस तरीके से नॉर्मल पोजीशन में बैठ के सबसे पहले आपको गर्दन को आगे की तरफ झुकाना है, सांस छोड़ते हुए धीरे धीरे और सांस भरते हुए ऊपर। धीरे धीरे, बिल्कुल धीरे धीरे करेंगे। फिर सांस छोड़ते हुए आगे। कुछ लोगों को गर्दन में पेन है तो जितना आगे पीछे ले जा सकते हैं ताकि उनका पेन ना बढ़े उतना आगे पीछे वो ले जाए, ज्यादा खींचातानी ना करें। सांस भरते हुए ऊपर और सांस छोड़ते हुए नीचे। ये आपको कम से कम 10 बार करना है, गर्दन को आगे और पीछे। अब गर्दन को आपको साइड में ले जाना है, सांस छोड़ते हुए। ये नेक्स्ट स्टेप है। सांस भरते हुए बिल्कुल लाइन में, बिल्कुल नॉर्मल हो जाएंगे और सांस छोड़ते हुए दूसरी साइड। आंखें बंद रखनी है ताकि आप इधर उधर चीजों को ना देखें, आपका ध्यान ना भटके। ध्यान आपका उसी चीज पे रहना चाहिए जो काम आप कर रहे हैं। इस स्टेप के भी आपको कम से कम 10 रेपिटेशन करने हैं। थर्ड स्टेप में आपको क्या करना है, साइड में आपको गर्दन को बेंड करना है, सांस छोड़ते हुए, सांस भरते हुए ऊपर और सांस छोड़ते हुए दूसरी साइड में।
10 रेपिटेशन इधर, 10 रेपिटेशन इधर करने हैं। अब नेक्स्ट स्टेप में आपको क्या करना है कि अपने हाथों की मुट्ठी बनानी है। हाथों की मुट्ठी बनाने के बाद आपका जो बीच वाली उंगली है उसको हल्का सा ऊपर निकालना है इस तरीके से, और उससे अपने नाक के साइड वाले एरिया में मसाज करनी है इस तरीके से 10 टाइम क्लॉकवाइज डायरेक्शन में और 10 टाइम अपोजिट डायरेक्शन में, यानी टोटल आपको 20 टाइम्स करनी है इस तरीके से। अब ऐसे ही आप अपने दूसरे हाथ की मुट्ठी बनाएंगे, बीच वाली उंगली को हल्का सा बाहर निकालेंगे और उससे दूसरी साइड में मसाज करेंगे नाक के साइड में 10 टाइम्स क्लॉकवाइज डायरेक्शन में और 10 टाइम अपोजिट डायरेक्शन में, टोटल 20 टाइम्स करेंगे। ये भी आंखें बंद करके करेंगे। नेक्स्ट स्टेप में हम लंबी गहरी सांस अंदर खींचेंगे, लंबी गहरी सांस बाहर निकालेंगे। जितनी लंबी आप अंदर ले सकते हैं उतना लंबा खींचने की कोशिश करें, जैसे 10 सेकंड 20 सेकंड जितना भी आप खींच सकते हैं धीरे धीरे खींचते जाएंगे, धीरे धीरे, और जितना गहरा और लंबा आप निकाल सकते हैं, मतलब जितना डीपली अपने आप को खाली कर सकते हैं और जितनी देर तक सांस निकाल सकते हैं उतना आपको प्रैक्टिस करना है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इस तरीके से आपको ये ब्रीदिंग एक्सरसाइज आपको 5 मिनट करनी है। तो 5 मिनट के लिए आपको महसूस करना है कि आप हा कर रहे हैं और सांस अंदर खींच रहे हैं, फिर जब बाहर निकालेंगे तब भी जैसे आप गले से इस तरीके से आवाज आपको फील होनी चाहिए। मुंह बंद करके ही आपको, ऐसे नहीं करना है मुंह बंद करके ही आपको सांस नाक से बाहर निकालनी है, लेकिन फील होना चाहिए कि गले में ऐसी आवाज आ रही, इस तरह की आवाज आ रही। अगला जो आपको योगा स्टेप करना है वो ये है, 2 उंगली आपकी बेंड करेंगे, 2 उंगली आपकी सीधी रहेंगे। अब अंगूठे को अपनी जो राइट साइड का नोस्ट्रल है उस पर रखेंगे, बंद करेंगे और दूसरी साइड से हवा खींचेंगे। अब इससे उंगलियों से दूसरी साइड का ये जो नोस्ट्रल है उसको बंद करेंगे और जिससे अंगूठे से बंद किया था उससे बाहर निकालेंगे। देखिए कैसे। अब इससे भरेंगे। तो ये भी आपको 5 मिनट करनी है। ये जो मैंने आपको स्टेप बताया है इसको अनुलोम विलोम भी कहते हैं। तो ये भी आपको प्रैक्टिस 5 मिनट करनी है सुबह और शाम। अब जो लास्ट हमें ब्रीदिंग पैटर्न है हमारा वो कैसा होगा, जैसे कपालभाति जिसको बोलते हैं वो करेंगे, और नॉर्मल आपकी जो उंगलियां है वो इस तरीके से आप अपने नी के ऊपर रखेंगे इस तरीके से बना के। तो चलिए करते हैं। नॉर्मल सांस भरेंगे और फिर धीरे धीरे सारी जो सांस है हमें नाक से बाहर फेंकनी है, छोड़नी नहीं है, मतलब धीरे धीरे नहीं, फेंकनी है एक तरह झटके से, हल्का हल्का झटका देना है, जैसे कि जिनका बीपी हाई हो जाता है वो बिल्कुल स्लोली स्लोली करेंगे, जैसे 1 सेकंड में एक बार। देखिए कैसे।
और ये भी आपको 5 मिनट सुबह करना है और 5 मिनट रात को सोने से पहले करना है। अब जो लास्ट आपको जो क्रिया है, योगा क्रिया, वो कौन सी करनी है? ऐसे ही उंगलियों को अपनी बना के रखेंगे। ये जो मैंने आपको बताया था, जो कि आपने कपालभाति में किया है, जो मुद्रा आपने लगाई हाथों की, उसको खोलना नहीं है। अब इसी मुद्रा से आपको शव आसन में लेट जाना है 5 मिनट के लिए, इस तरीके से। और लंबी लंबी सांसें लें और लंबी लंबी सांसें छोड़ें, नाक से ही छोड़नी है आपको। और 5 मिनट के बाद आप धीरे से एक नी को बेंड करेंगे और साइड में मूव करते हुए आप उठ जाए। तो फ्रेंड्स, अगर आपको स्नोरिंग की समस्या है, खर्राटे आते हैं जिसकी वजह से आप रात भर सो नहीं पाते हैं, तो ये योगा एक्सरसाइज करके अपने खर्राटों को पूरी तरीके से जड़ से खत्म कर सकते हैं और आराम से गहरी नींद लेके सो सकते हैं। वीडियो कैसी लगी जरूर बताना। वीडियो अगर आपको पसंद आई होगी तो इसको लाइक शेयर जरूर करना। अगर आप चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।